वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं बना रही हूँ नमकीन। एक हेल्दी सा नमकीन है जो आप घर पर बना सकते हो, और जब बन जाएगा और एक बार आप खाओगे ना तो आपको आदत पड़ जाएगी कि हमेशा बनाते रहें घर पर और खाते रहें। तो बनाने के लिए मैंने क्या क्या चीज़ें ली हैं चलिए मैं आपको बताती हूँ। मैंने ली है मूंग की दाल, पीले चने की दाल और काली वाली दाल जो माँ की दाल होती है ना, एक कप के हिसाब से ली है। और सबको अच्छे से पहले धो लिया है पानी से, जो भी गंदगी थी वो फेंक दी है, और फिर ने साफ पानी में डिप करके रख दिया है। रात भर पानी में भिगोना है, लेकिन ऐड करना है इसमें बेकिंग पाउडर। सोडा हो, बेकिंग पाउडर हो, वो मिक्स कर लीजिए। फिर से रात भर पानी में भिगो के रख दीजिए। सुबह आप देखना सारे एकदम फूल कर मोटे मोटे दाने हो चुके होंगे, और फिर उसके बाद इन्हें करेंगे फ्राई। वैसे माँ की दाल तो मुझे नहीं लेनी थी, जो छिलके वाले मसूर है ना वो लेने थे, वो थे नहीं घर पे, तो मैंने कहा चलो ट्राई करते हैं माँ की दाल से। तो आप देखो मॉर्निंग में सारी दालें फूल चुकी हैं और फूल कर इनके दाने भी मोटे मोटे हो चुके हैं। और ये जो मूंग की दाल है ना, उनमें तो स्प्राउट्स भी आ चुके हैं। और उसके बाद जो मैंने ली थी माँ की दाल, उसका देखो आप नज़ारा। रात को तो काले दाने डाले थे और सुबह को देखो इनमें से सारा हरा हरा पानी निकल गया। लगता है कि पहले इनको एकदम रंग में डुबो कर ही रखा गया होगा, वैसे ही हमने लिया है। और सोचो कि अगर भिगोया नहीं होता, ऐसे ही रखा होता, तो पेट में सारा कलर चला जाता। तो खैर मैंने इन सबको धो लिया है। धोने के बाद इन्हें सुखाना है, लेकिन धूप में नहीं सुखाना है, एकदम करारा नहीं करना है। बस इसका जो पानी है ना वो सूख जाए, लेकिन मॉइस्चर बना रहे। इसीलिए मैंने किचन टाल के ऊपर इनको सुखा लिया ताकि मॉइस्चर रहे। और उसके बाद मैंने क्या क्या चीज़ें ली हैं दालों के बाद, तो जो घर पे थी वही ले लिया। जैसे पोहे ले लिए हैं, मखाने ले लिए हैं, काजू लिए हैं, ज़रा से बादाम भी लिए हैं, मूंगफली के दाने लिए हैं, और मैंने साथ में ले लिए हैं सनफ्लावर सीड। और अगर आपके पास पम्पकिन सीड हो तो ले सकते हो। साथ में कॉर्नफ्लेक्स लिए हैं, तो कॉर्नफ्लेक्स का पैकेट आप मार्केट से ले लीजिए। और अभी इन्हें करना है फ्राई। तो कढ़ाई में डाल दिया कुकिंग ऑयल, और जब खूब गर्म हो जाए तो इसमें डाल दी मैंने पीले चने की दाल। वैसे मैं इससे पहले भी एक नमकीन का वीडियो बना चुकी हूँ, यानी कि पीले चने पर ही बनाया है, तो वो सिर्फ पीले चने पर ही था। आज तो भला बहुत सारी चीज़ें हैं। हाँ, एक बात कहनी है कि जब ये पकने लग जाती है ना दालें, पहले तो जब डालते हैं तो बेस पर होती हैं, जब धीरे धीरे पकना शुरू होती है तो ये ऊपर ऊपर तैरने लग जाती हैं। और ज़रा सा इनको इस तरीके से चलाओ ना तो छन छन की आवाज़ भी आने लगती हैं। तो पकने के बाद इसे हम निकाल देंगे। फिर डाल देंगे काली वाली दाल। काली वाली दाल को भी सेम वैसे ही फ्राई करना है कि जब ये पक जाती है ना तो ऊपर आ जाती है, बेस पे नहीं रहती। और ये तो एक्सपेरिमेंट था काली दाल के साथ, क्योंकि जो ब्लैक मसूर थी ना वो थी नहीं, वरना वो डालते हैं, उसका बहुत ही अच्छा क्रंच आता है, टेस्ट तो भला आता ही है। तो अब ये भी सीख चुके हैं, इसे भी निकाल देना। अब डालेंगे हम मूंग की दाल, जिसमें कि स्प्राउट्स भी आ चुके हैं। और तीनों दालें जब फ्राई हो जाएंगी तो उसके बाद जो बाकी चीज़ें ली हैं उन्हें हमें सेकना है। कैसे सेकना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो अब डाल देंगे मूंग की दाल। मूंग की दाल का भी वही है कि जब ये सिक जाएगी तो ऊपर की तरफ आ जाएगी। और फिर अगर आपको पता नहीं चले या सिकी या नहीं, तो ज़रा सी खा कर देखिए, क्रंच आ जाता है। या फिर जो झारना होता है जिस पर हम कुछ भी तल रहे होते हैं, उस पर हिला कर देखें तो एकदम छन छन की सी आवाज़ आती है, यानी कि टकराते हैं ना दाने एक दूसरे से, तो वैसी आवाज़ आती है। और अब हम क्या करेंगे, पोहे ले लेंगे। और पोहे फ्राई करना सबसे इजी रहता है। एकदम पोहे डालो, एकदम से सिक जाते हैं और क्रिस्पी भी हो जाते हैं। अगर आपको लगे नहीं तो खाकर चेक कर लीजिए। वैसे तो ये भी मतलब वैसे ही खनकते से हो जाते हैं सिकने के बाद। तो इन्हें भी निकाल देना है। और जो बाकी चीज़ें मैंने ली हैं तो उनका क्या करना है, जैसे सनफ्लावर सीड है, इन्हें बिल्कुल डीप फ्राई नहीं करना है। पैन में सिर्फ 1 चम्मच ऑयल डाल दीजिए, 1 चम्मच काफ़ी है, उस 1 चम्मच में से सेक लेना है। बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है, बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं डालना है, ये ऐसे ही सीख जाते हैं आप देखिए। फिर वैसे ही करना है कि पैन में 1 चम्मच ऑयल डाल दीजिए, उसमें आप मूंगफली को सेक लीजिए। और बहुत ज़्यादा वक्त भी नहीं लगता, एक बार पैन गर्म होता है ना तो सारी चीज़ें जल्दी सीख जाती हैं। तो 1 चम्मच ऑयल में हमने मूंगफली को भी सेक लिया है। ठीक वैसे ही फिर से 1 चम्मच ऑयल लेना है, और उसमें ज़रा से काजू बादाम मैंने इसमें डाल दिए हैं, उनको भी वैसे ही सेक लेना है। और अगर आपके घर पे पम्पकिन सीड हो तो वो भी ले सकते हो, क्योंकि उसका टेस्ट तो मतलब बहुत ही कमाल का होता है, तो उसे भी आप डाल सकते हैं। तो लीजिए काजू बादाम भी हो चुके हैं। अब फिर से पैन में डालिए ज़रा सा ऑयल और उसमें डाल दीजिए मखाने।
तो मखानों को भी वैसे ही सेक लेना है। वैसे मैंने इसके पहले भी मखाने पर एक वीडियो बनाया था कि मखानों को कैसे खाना है, 7 या 10 दिन तक कैसे इन्हें भून कर रखें और कैसे खाएं। तो अगर आपको वीडियो देखना हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप देख लेना वहाँ पे अगर मन हो देखने का। तो मैंने इन्हें भी ज़रा सेक लिया है और अब जो गर्म ऑयल था ना उसमें डाल दिया है मैंने जो कॉर्नफ्लेक्स है ना। हाँ, इसको क्या करना है कि फटाक से डालना है, वैसे ही निकाल देना है, बहुत देर तक नहीं रखना वरना इनका कलर चेंज हो जाता है और थोड़े मतलब जलने वाले भी लगने लगते हैं। तो तुरंत डालिए और तुरंत निकाल लीजिए कॉर्नफ्लेक्स को। तो इस तरीके से सारी चीज़ें हो चुकी हैं तैयार। और अब आता है काम जो मैं मतलब पहली बार ट्राई कर रही थी। वैसे मैंने बूंदी तो काफ़ी बार बनाई है लेकिन इस तरीके से नहीं बनाई। तो मैंने बेसन लिया है, उसे छान लिया है और बेसन में डाला है नमक, वही स्वादानुसार, छोटू सा चम्मच चाहिए, आपको बड़ा लग रहा होगा उतना बड़ा नहीं है। फिर डालिए हल्दी, फिर डाला हींग, हींग का पानी में डिप करके हींग रखा था ना वो। फिर डाल दिए 1 चम्मच तेल, मैंने कोकोनट ऑयल डाला है, कोई सा भी कुकिंग ऑयल डाल दीजिए और इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। और इसका एक बैटर बनाना है, वो इसलिए क्योंकि हमें बनानी है सेव और साथ ही हमें बनानी है बूंदी भी। वैसे मैं बूंदी कई बार बनाती हूँ, बूंदी वाली कड़ी, क्योंकि मुझे बूंदी बनाना अच्छे से आता है। तो आज फिर से ट्राई करते हैं। और देखिए इस तरीके का मिक्सचर बनाना है, सेव के लिए बनेगा, बूंदी के लिए थोड़ा ढीला सा बनेगा। तो इसे ढक के रख देंगे और एक छोटी कटोरी में फिर से 1 कप बेसन लेंगे और उसमें पहले तो उसे छानना पड़ेगा। तो ये लीजिए छन चुका है बेसन। अब इसमें डालेंगे सॉल्ट और फिर डाल देंगे ऑयल। इसमें हमने हल्दी नहीं डाली है, क्यों नहीं डाली वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो इसे मिक्स करना है अच्छे से ताकि ऑयल मिक्स हो जाए। फिर थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालकर इसे पेस्ट बनाना है कि बैटर इस तरीके का बनाना है, सेव जैसे नहीं, सेव थोड़ा टाइट सा दिख रहा था ना, ये थोड़ा ढीला सा बनाना है बूंदी के लिए। और फिर दोनों ही चीज़ों को 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखना है और लम्प्स नहीं आने देना, इसलिए अच्छे से फेंटना है। और जब फेंट जाए 10 मिनट रेस्ट पे रख जाए फिर इन्हें हम बनाएंगे इनसे सेव और बूंदी। तो पहले बूंदी बनाते हैं। बूंदी बनाने के लिए क्या करना है, कढ़ाई में तेल एकदम खौलता हुआ होना चाहिए और जो बूंदी डालेंगे ना वो काफ़ी ऊपर से डालनी है ताकि जब बूंदी गिरे तो जिस तरीके की शेप में वो गिरती है ना वैसे ही उबलते हुए तेल में जब जाती हैं तो वैसे ही शेप पकड़ लेती हैं। और डालना कैसे, आप देखिए जो जिससे हम पकौड़े वगैरह तलते हैं ना उसमें छोटे छोटे होल होते हैं, उसमें से बेसन जाएगा नीचे तो शेप आ जाएगी। आपके पास अगर बड़ा हो ना बूंदी बनाने वाला तो उससे भी बना सकते हैं। और जो आधा बैटर बचा था उसमें मैंने फूड कलर डाल दिया है। बूंदी 2 तरीके की बनानी, एक तो सिंपल बिना कलर वाली और एक इस तरीके के कलर वाली। वैसे टेस्ट तो दोनों का एक सा ही है क्योंकि बैटर एक ही है, बस कलर में थोड़ा सा फ़र्क आने वाला है। और अब ये जो बैटर है ना ये भी हमें वैसे ही उबलते हुए तेल में इनके फुल आंच पे जो गैस रखी होती है मीडियम टू फुल, उसमें ऊपर से डालना है, थोड़ी हाइट से, एकदम कढ़ाई के ऊपर से नहीं डाल देना। जितना ऊपर से डालेंगे ना छींटे नहीं उठते हैं एकदम इतने ज़्यादा, एकदम से वो शेप लेने लग जाता है ना। तो अभी देखना आप, ये देखो मैं ऊपर से डाल रही हूँ ना, तो इस तरीके से जितने जितने होल है ना उतनी शेप आती जाती है कढ़ाई में। अगर आपके पास बूंदी बनाने वाला हो तो मतलब और भी अच्छी बात है, मेरे पास भी पर वो बहुत बड़ा है और उतने के लिए तेल भी बहुत डालना पड़ेगा। फिर एक बार तेल यूज़ हो जाता है ना तो फिर वही तेल खाने में थोड़ा अच्छा नहीं लगता, इसलिए कम तेल में मैं बना रही हूँ। इसीलिए छोटा सा बर्तन लिया जिससे बूंदी की शेप आ जाए। तो लीजिए बूंदी तैयार है। अब क्या करना है, अब बनानी है सेव। तो सेव बनाने के लिए इस तरीके का जो बैटर बनाया था ना टाइट सा, तो ये जो सांचा होता है ना ये आपको मार्केट में मिल जाएगा, अमेज़न पे भी मिल जाएगा। तो इसमें बहुत सारी शेप वाले होते हैं जिसमें आपको पतली सेब, मोटी सेब और अलग अलग तरीक़ों के डिज़ाइन के सेब होती है। तो मैंने तो सिर्फ 2 तरीके से बनाई है। और इस तरीके से देखिए आप जब ऊपर से मतलब डालते हैं ना तो खुद ही पकना शुरू हो जाती हैं। हाँ, एक बात का ख्याल रखना है कि एकदम कड़क नहीं कर देना है इसे तेल में, क्योंकि जब ये बाहर आएगी ठंडी होगी तो और ज़्यादा कड़क हो जाएगी। तो ये मोटी सेब। अब हम बनाएंगे पतली वाली। ये देखिए इसमें ना अलग अलग डिज़ाइन खुद से ही होते हैं, 10-12 डिज़ाइन मिलते हैं। तो जो आपको पसंद हो आप वो वाला डिज़ाइन से बना सकते हो। तो फिलहाल हम ऐसे ही गोल गोल चक्कर निकाल कर रख देंगे ना, क्योंकि बाद में हम इसे मिक्स करते तोड़ देंगे, हाथों से छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। और घर पे अगर आपको चाय के साथ खाने का मन हो तो डब्बे में भर कर बना कर रख सकते हो आप इस तरीके की बूंदी सेब, और एंजॉय कर सकते हो चाय के साथ। तो इस तरीके से मोटी पतली दोनों शेप की सेब तैयार हो चुकी है। और अब रहे करी पत्ता, तो इनको भी हम इसी तरीके से तेल में फ्राई करके क्रिस्पी कर लेंगे, इनके कुरकुरे से हो जाएंगे ना। फिर इनको हम डाल देंगे बाकी सारी जब नमकीन तैयार होगी ना उसके अंदर। तो लीजिए
लगे हाथ हमने इनको भी फ्राई कर लिया। अब क्या करना है, सारी चीज़ों को करना है हमने मिक्स। तो परात में सबसे पहले हम डाल देंगे पीले चने, सारी चीज़ें डाल देंगे लाइन से। फिर डाल दी है मूंग, फिर डाल दी है महा की दाल, फिर डाल दिए हमने पोहे, और ऊपर से हम डालेंगे इसमें वही कॉर्नफ्लेक्स। और फिर क्या करेंगे, जो प्लेट में निकाले थे ना, सनफ्लावर सीड है, मूंगफली है, मखाना है, काजू बादाम है, वो सारे। फिर डाल देंगे बूंदी, और बूंदी को डालने के बाद हम डालेंगे सेब। तो सेब को हम हाथों से तोड़कर डालेंगे। बूंदी आप देख रहे हो ना, कुछ अलग कलर की, कुछ अलग कलर की, क्योंकि हमने बीच में कलर, थोड़ा फूड कलर ऐड किया था ना, इसी वजह से। तो अब जो सेब बनाई थी ना, तो वो तोड़ कर इसमें डाल देंगे, और फिर करेंगे मसाला तैयार कि हमें क्या क्या डालना है। तो कटोरी में मैं डाल रही हूँ ब्लैक सॉल्ट, और मैंने 1.5 चम्मच के करीब ब्लैक सॉल्ट डाल दिया है। फिर डाली है इसमें काली मिर्च पीसी हुई। फिर डालेंगे चाट मसाला, और चाट मसाले में सॉल्ट तो पहले से ही रहता है। तो चाट मसाला डालने के बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, और उसके बाद मैंने इसमें डाला है गरम मसाला, जो कि मार्केट वाला, क्योंकि घर वाला गरम मसाला हम काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाते हैं ना, तो ये वाला। फिर जो कड़ी पत्ता थे उनको हाथों से इस तरीके से मरोड़ को चूरा कर लेंगे ना, फिर वो डाल देंगे। इसे करना है अच्छे से मिक्स, और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो जो परात में हमने सारी चीज़ें इकट्ठा की है ना, उनके ऊपर इनको स्प्रेड कर देना, और फिर मिक्स कर लेना है। तो इस तरीके से घर पर हम डिफरेंट चीज़ें ऐड करके बना सकते हैं नमकीन, काफ़ी दिनों तक खाने के लिए मतलब रख सकते हैं। और अब बतानी है मुझे कुछ बातें जो नहीं करनी चाहिए। जैसे हमने नमकीन बनाई ना, तो जो मखाने थे वो बाद में ना उनको मॉइस्चर लग गया था, इनके वो इतने क्रिस्प नहीं आया था उनमें, वैसे कुरकुरे नहीं थे, बाकी चीज़ें तो ठीक थी। तो अगर आप बनाओ तो मखाना को स्किप कर देना। और बाकी जो मैंने कॉर्नफ्लेक्स लिए थे ना, उनको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस ज़रा सा डाला, एकदम ऊपर से उसी वक्त निकाल दिया। वहाँ पे अगर कुछ सेकंड भी ज़्यादा रख देंगे तो उनका कलर चेंज हो जाता है। तो जब इस तरीके से बन जाए, फिर डाल दीजिए आप किसी कंटेनर में, और फिर बस एंजॉय कीजिए, जब मन करे तभी खाइए। और ये मेरा पहला ट्राई था इस तरीके से सेव बनाने का। बाकी बूंदी तो मैं बनाती रहती हूँ, और बाकी चीज़ें भी बनाती रहती हूँ, पर सेव नहीं बनाई थी, और अच्छा ट्राई था। और आज का यही वीडियो था। थैंक यू।